हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा चैनल एसके रिपेयरिंग। दोस्तों उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। दोस्तों ये आज हमारे पास एलईडी टीवी आया हुआ है जिसमें आवाज़ नहीं आ रही। दोस्तों उसको खोल लेंगे, खोल के चेक कराएंगे आपको। दोस्तों इसको हमने खोल दिया। दोस्तों मीटर को 20 वोल्ट पर रखेंगे। दोस्तों ये देखो एलईडी हमारी ऑन है। दोस्तों इसकी तस्वीर भी चेक कराते हैं आपको। ये देखो दोस्तों बिल्कुल ऑन है, इसकी आवाज़ नहीं आ रही। आपको चेक करके दिखाएंगे इसमें। दोस्तों मोबाइल हमने स्टैंड पे सेट कर दिया। अभी इसको मीटर से चेक करेंगे। दोस्तों ये साउंड वाली ऐसी है इसकी। दोस्तों ये ग्राउंड लगाएंगे इधर। दोस्तों इस पर वोल्टेज चेक करेंगे। दोस्तों ये कहीं पे वोल्टेज नहीं आ रहे। ये देखो इस पर भी नहीं आ रहे। तो इस पर 12 वोल्ट आ रहे हैं। ये देखो दोस्तों इस पर 12 वोल्ट आ रहे हैं। दोस्तों इस पर 12 वोल्ट आने थे, नहीं आ रहे। इस पर 1 वोल्ट आ रहा है। दोस्तों अभी इसको टच करेंगे। ये देखो दोस्तों इसकी आवाज़ आ गई। दोस्तों को दोबारा टच करेंगे। ये देखो उसकी आवाज़ सही हो गई। दोस्तों ये आपकी तसल्ली के लिए चेक करवा रहे हैं। दोस्तों अभी ये दोनों पॉइंट मिलाएंगे, इसीलिए दोबारा टच की ताकि आपको तसल्ली हो जाए, कोई भी डाउट ना रहे। दोस्तों अभी इसको काहे से शोल्ड कर देंगे दोनों पॉइंट को। दोस्तों जो भी फॉल्ट होता है मैं कंफर्म करके आपको चेक करवाता हूँ ताकि आपको तसल्ली हो जाए। इसको शोल्ड कर देंगे अभी। दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, ताकि हम आपके लिए जैसे जैसे काम आता रहेगा हम आपके लिए बताते रहेंगे, जैसे जैसे न्यू फॉल्ट आते रहेंगे। दोस्तों ये किन दोस्तों को पता भी होगा, जो नए हैं दोस्तों उनको नहीं पता होगा। दोस्तों अभी इसको ऑन करेंगे। दोस्तों हमारी एलईडी ऑन हो गई। ये देखो दोस्तों इसकी साउंड भी आ गई। दोस्तों ये पॉइंट दोनों टच करने हैं, हमने टच किए हैं अभी। ये भी आपको दिखा रहा हूँ। दोस्तों ये आपके वाला पॉइंट के ये दोनों पॉइंट 12 वोल्ट के हैं। दोस्तों मैंने ये इसको सेट कर दिया, कार्ड भी लगा दिया इसके अंदर। दोस्तों अभी दोबारा करके आपको चेक करवाऊँगा। ये देखो दोस्तों इसकी आवाज़ भी ओके आ गई। दोस्तों ये इसका कार्ड लगा, ये 2 पॉइंट मिले हुए हैं, कार्ड है। ओके दोस्तों, दुआ में याद।